शशि, मैं आपको खांसी के घरेलू नुस्खे बता रही हूँ, जिसके लिए आपको 5-6 तुलसी की पत्ती लेनी है और थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा अदरक। इन तीनों को आप उबाल लीजिए और काफ़ी सारा पानी उबालिए। इसमें से जब 1/4 रह जाए तो आप उसको गैस बंद कर दीजिए और धीरे धीरे ठंडा हो जाए। ठंडा होने पे आप आधे घंटे बाद 2-2 चम्मच इसको लीजिए। आपकी खांसी 2 दिन में ख़त्म हो जाएगी। ये घरेलू उपाय है और इसके में पैसे भी नहीं लगेंगे और आपको आराम भी जल्दी मिलेगा। थैंक यू।